हेलो, आप सब कैसे हो? आज देख लो, आज में टोरंटो में स्नो कर रहा से इतना स्नो हुआ ना। देखो, जब सुबह उठी थी तो चलो इधर में तो चल रहा है। ये लो, कल से कर रहा से शुरू हुई थी तो पूरा देख लो, पूरा ना कल रात पूरा देखो उधर गाड़ियाँ की ना, उधर देखो गाड़ियाँ जाम हुआ है। आज स्कूप बंद, कोई कुछ भी नहीं, सब बंद पूरा दिन। मैंने ना रोड में किसी को भी नहीं देखी, सब बंद। हाटी में भी टीटीसी भी बंद हुआ है टोरंटो के एरिया में ना। देखो उधर की गाड़ियाँ की क्या हाल हुआ, कोई रास्ता नहीं है जाने के, सिर्फ इतना रास्ता खुले हुए। तो देखो इधर मेरे अलावा कोई नहीं है अभी। देखो इधर ये हाल हुआ है तो मुश्किल है वॉकिंग करना भी। देखो इधर, देखो गाड़ियाँ की भी हाल क्या हुआ है, बहुत ज़्यादा गाड़ियाँ मूव नहीं है। इधर देखना, इतना ज़्यादा स्नो है, देख ले हाल। ओ माय गॉड, मैं वॉकिंग भी नहीं कर पा रहा। देखो ओह, इतना मोटा स्नो। देखो गाड़ियाँ भी जाना इतना मुश्किल हो गई। ओ माय गॉड, चल भी नहीं पा रहे। ओह देखो, फिर भी कोई वीडियो बना रहे हैं। देखो एक फैमिली, देखो ये हाल है, इतना मोटा स्नो हुआ है। देख ले, ये टोरंटो की हाल ये है। आज पूरा बच्चे स्कूल बंद, काम बंद, कुछ भी नहीं है, इतना स्नो। कल रात से हुए थे, देखो कल रात से हुआ था, आज भी पूरा दिन। अभी शाम को ये थोड़ा सा स्टॉप हुई थी। ओह माय गॉड, मुझे बहुत ध्यान से चलना पड़ेगा, इतना स्नो हुआ है ना। देखो मैंने सोचा मैं कॉफ़ी लेने के लिए जाना है, कॉफ़ी पीना है यहाँ। ये पता नहीं ये क्या चीज़ है, शायद मैं भी सॉल्ट फेंका गाड़ियाँ जाने के लिए ना। ये हाल हुआ है, देख लो। चल भी नहीं पा रहे, चलने के लिए भी इतना मुश्किल में चल रहे लोग। ओह गॉडनेस, ये तो बहुत ज़्यादा पूरा रास्ते बंद, कुछ भी हम नहीं कर। गॉडनेस, ये तो बहुत ज़्यादा। अच्छा वो गाड़ियाँ आया स्नो साफ करने के लिए ना, वो उसके लिए भी इतना, ओ रास्ता पूरा बंद हुआ है, गाड़ियाँ नहीं जा सकता। होपफुली सुबह तक तो ठीक हो जाएगा। देखो अभी भी स्नो फिर शुरू हो गया। तो देखो इधर कोई रास्ता नहीं है, ये इधर से रास्ता था वो बंद हो गया, कुछ भी कोई भी नहीं। देख लो गाड़ियाँ वो स्नो उठाने वाला ना आ गया अभी। होपफुली सुबह तक तो ठीक हो जाएगा, लग तो ऐसे ही है।